हाँ काका, आपको क्या हुआ है? वो अब रोड पर गिर गए थे सर के बल। हाँ जी। तब से यहाँ एक हड्डी में दर्द शुरू हुआ। अच्छा, तो अभी आप क्या अभी फिलहाल क्या हो रहा है आपको? अभी क्या है कि ये 3 महीना से हाँ। ये दाहिना हाथ में हमको झिनझिनाहट वाइब्रेशन होता है। हाथ उठा नहीं पाते हैं क्या? हाँ, पूरा हाथ नहीं उठता है इसका। अच्छा। यही और- मेन प्रॉब्लम है। तो वो हाथ उठाइए। हाँ, ये तो आराम है, फ्री है। अच्छा अच्छा। तो वो हाथ नहीं हो रहा? हाँ, यही पूरा नहीं हाथ उठता है। ये कितना दिन हो गया आपको? ये समझिए दिसंबर से, पिछले दिसंबर से, दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च, हम्म। 3-4 महीना हो ही गया लगभग। तो आप कहीं डॉक्टर वगैरह दिखाए थे क्या? हाँ, अभी भी पटना जाके दिखाए अच्छा तो सब जांच हुआ, MRI हुआ, अच्छा जी। वो फिजियोथेरेपी कराने के बोले। हाँ अच्छा। कि यहाँ पर दिन कराए पर उससे कोई फायदा हमको फायदा। नहीं हुआ। तो फिर डॉक्टर लोगों ने क्या बोला कि अब वो कितना दिन में लगभग ठीक हो जाएगी? बोला कि ऐसे पर कुछ? 20 दिन फिजियोथेरेपी आपको कराना पड़ेगा। हाँ। समझे ना? अच्छा। तो उतना दिन तब करा ही लिए, पर कोई फर्क नहीं पड़ा है। अच्छा जी। ठीक है। हेलो, मैं कैरोप्रैक्टर विप्लव कुमार। फिलहाल मैं दुर्गापुर में हूँ और काका बोल रहे हैं इनका जो हाथ पूरा नहीं उठता है, तो मैं ये हाथ इनका जो है उठाने का कोशिश करूँगा। भारी सामान देखिए आप, दबाइए मेरा हाथ, दबाइए। इसमें थोड़ा सा कम आ रहा है। हाँ, इसमें कुछ कम कम। और कमर में कहीं दर्द है क्या? फिलहाल कमर में नहीं है। जो प्रॉब्लम है ये सिर्फ हाथ उठने का। हाथ उठने का। ठीक है, इधर माथा कीजिए, उधर पैर करके लेट जाइए आप। यहाँ माथा कीजिए, उधर पैर कीजिए। चित हो। हाँ हाँ, चलिए और नीचे चले जाइए, और नीचे चले जाइए। बस मैं फिलहाल इनका सर्वाइकल एरिया सेट करने के लिए कोशिश कर रहा हूँ। मेरा को इनका सर्वाइकल एरिया जाम लग रहा है। आप क्या काका गर्दन झुका के कुछ काम करते हैं क्या? नहीं, ऐसा तो नहीं है। थोड़ा ऊंचा तकिया शुरू से लगाते हैं। ओहो, ऊंचा तकिया मत लीजिए। हम्म। ज्यादा ऊंचा तकिया लेने की वजह से आपका थोड़ा जाम लग रहा है। ठीक है, लूज रखिएगा। हाँ, लूज, एकदम लूज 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 लूज। आप कुछ मत कीजिए, आप एकदम ढीला छोड़ दीजिए, एकदम ढीला, एकदम ढीला, एकदम ढीला। एकदम ढीला छोड़िए, एकदम ढीला ढीला ढीला, लूज। मैं फुल वर्टिब्रल को तेज कर रहा हूँ। जीभ अंदर रखिएगा, दांत दबा के रखिएगा। हाँ, मैं खींच रहा हूँ। लंबा सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, बस। और एक बार संभाल सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, बस। अच्छा, अब पलटी हो जाइए तो पेट के बल लेट, हाथ दोनों पीछे ले लीजिए। कुर्सी को ऐसे रखिएगा, लूज रखिए, एकदम लूज, एकदम लूज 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 लूज। आप छोड़ दीजिए, हल्का छोड़ दीजिए, हल्का छोड़ दीजिए। रख दीजिए, रखिए रखिए, आराम से रखिए, आराम से रखिए।
लंबा सांस लीजिएगा, छोड़िए, फिर लंबा सांस लीजिए, पूरा छोड़िए, फिर लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, फिर लंबा सांस लीजिए, फिर लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। ब्रेक मत कीजिए, सांस एकदम जाने दीजिए, तब वो जगह पूरा सेट हो जाएगा। फिर मैं हर एक रीढ़ को दबा के देखूंगा। मैं दबा रहा हूँ, यहाँ पर दर्द हो बताइए। दर्द हो रहा, ना अभी नहीं। दर्द हो रहा, ना। दर्द हो रहा, दर्द हो रहा, दर्द हो रहा, दर्द हो रहा, ये दर्द हो रहा, नहीं। ये सब ना। ना। पैर सीधा रखिए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, नहीं वैसे नहीं, लंबा जाएगा। लंबा सांस छोड़िए, लंबा, लंबा छोड़िए, लंबा छोड़िए, लंबा लंबा, आराम से लेटे रहिए। लंबा छोड़ लीजिए, छोड़िए, फिर लंबा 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 लीजिए। अब मेरे और पैर करके लेट जाइए, मेरे और पैर कीजिए उधर सिर। चल, और ऊपर चलिए। फिलहाल हम लोग इनका जो है लेग लेंथ देख रहा हूँ, थोड़ा सा ढीला रखिए, ढीला रखिए, बायां, दाहिने से बायां, छोटा थोड़ा सा, ठीक है। मैं इनको ढीला रखिए, छोड़ दीजिए, एकदम ढीला, लूज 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 लूज, आहा लूज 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 लूज। घुटनों में भी दर्द है क्या? जो चक्री चढ़ जाता है। अच्छा, कब से? ये तो ज्यादा दिन से दायरा वाला अच्छा ठीक है, 4 साल से है। ठीक है, मैं दोनों एडजस्ट कर रहा हूँ। 5-6 बार हुआ है। आराम, रिलैक्स रिलैक्स। अब घुटना आपका सेट हो गया। इनका पैटेला जाम था, अब पैटेला फ्री हो गया। पैटेला को देख रहा हूँ मैं।
यही पैर है ना पूरा नहीं मुड़ता है। ठीक है काका, देखिए। हाँ, वो इंग्लिश पायखाना में बैठना पड़ता है। ठीक है, आप नीचे। अभी आपका वजन कितना है काका? कोई करीब 80 के आसपास। ठीक है, थोड़ा वजन तो ज़्यादा है ही है। जो है पेटला फुल मूव कर रहा, पेटला जाम था। आप थोड़ा उठ के बैठिए और एक बार करवट बदल के उठिएगा। हाँ, वैसे सीधा मत उठिए। आइए आइए, आप काका का यहाँ पर पकड़िए, इस जगह ऐसे पकड़िए, यहाँ बैठ जाइए। आप आराम से बैठिए। दबा के रखना होगा। हाँ हाँ हाँ, बस ऐसे उठा। छोड़ दीजिए। अरे दो, छोड़ दीजिए। अब इधर बैठिए आप। छोड़ दीजिए। अब चलिए, लेट जाइए, स्ट्रेट चले जाइए, ऊपर ऊपर। चलो। हाँ जी, हाँ, चले जाइए। बस। ये कौन पैर था? ये वाला आपका बैकवर्ड था। इधर माथा कीजिए, उठ के आइए। इधर। आप थोड़ा चल जाइए। आइए, नीचे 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 नीचे। बस, आप चले जाइए। अच्छा, ये पोर्शन में आपको दर्द होता है क्या? वैसे दबाने में नहीं होता है बोलने में दिक्कत। इसमें? हाँ, अभी हो रहा है, इसे 2-3 दिन से शुरुआत। 2-3 दिन से शुरू हाँ। हुआ। ठीक है। लूज रखिए। अब हो रहा, थोड़ा थोड़ा हो रहा, स्ट्रेचिंग करूँ। इसको ऐसे पकड़िए, हाथ ऐसे रखिए। उठ जा रहा, उठने मत दीजिए। लंबा लंबा सांस लीजिए। छोड़िए, हल्का छोड़ दीजिए, हल्का छोड़ दीजिए। ऐसा उठना मत। और एक, और एक, और एक। थोड़ा सा लंबा लंबा सांस लीजिए। रिलैक्स हो गए? पानी पियेंगे? थोड़ा पानी लेंगे। थोड़ा सा पानी। वो होता है क्या, स्ट्रेचिंग करते वक्त थोड़ा सा दर्द होता है। लंबा लंबा सांस लीजिए, हो जाएगा। अभी से स्ट्रेचिंग कर दीजिए।
गिरे